नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार आज आपके लिए लाया हूँ एक और इम्पोर्टेंट वीडियो जो कि सीआरपीएफ में एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की जो वैकेंसी आई थी उसका सबसे पहले रिटन एग्ज़ाम है। और रिटन एग्ज़ाम के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। एक सोशल मीडिया पर नोटिस वायरल हो रहा है जिसमें रिटन एग्ज़ाम के बाद आपका टाइपिंग टेस्ट की डेट आपको दिखा रहा है। देखिए ये है और इसमें आपके टाइपिंग टेस्ट जो कि 17 अप्रैल से चालू होंगे और 30 अप्रैल तक चलेंगे। और उसके एडमिट कार्ड आपके 10 अप्रैल से आ जाएंगे वेबसाइट पर। 10 अप्रैल से आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे टाइपिंग के और 17 अप्रैल से 30 अप्रैल तक आपकी टाइपिंग चलेगी। तो आप संग संग रिटन की के साथ टाइपिंग की भी तैयारी करते रहें। हो सकता है ये ऑफिशियल नोटिस तो है नहीं, पर इसी हिसाब से जो चयन प्रक्रिया चलेगी आगे को तो दिक्कत आ जाएगी। इसलिए आप रिटन के साथ साथ थोड़ी बहुत टाइपिंग की भी तैयारी करते चलें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।